हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मेरा नाम है महान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है परिंदों को हम घर पे रख सकते हैं कि नहीं। हम उस टॉपिक पे बात करेंगे, लेकिन आप जल्दी से इस मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड नॉट फॉरगेट टू बेल आइकन के मेरी हर ऐसी आने वाली वीडियोस आप लोगों को घंटी बजाकर नोटिफिकेशन मिल जाया करें। हम बात करते हैं कि परिंदों को हम घर में रख सकते हैं, वो भी बिजनेस के तौर पे। बहुत लोगों का ये सवाल होता है कि हम घर में रख सकते हैं परिंदे, वो भी बिजनेस के तौर पे, कि अल्लाह ताला हमें गुनाह तो नहीं देंगे, मतलब गुनाह तो नहीं है। तो जहाँ तक मैंने पढ़ा और सुना, मैं आप लोगों को उतना ही बताऊंगी। तो आप लोगों को बताती हूँ कि अगर आप लोगों ने बिजनेस के तौर पे परिंदे रखने ही हैं तो आप लोग उनको हर सहूलत दें। अगर आप लोग परिंदे रखते हैं तो आप अब बिजनेस के तौर पे, ठीक है, तो आप लोग उनको कूलर लगाएं या एसी लगा के दें कि उनको गर्मी ना लगे। उनकी खुराक बहुत ज़्यादा अच्छी करें, उनको पानी अच्छी तरह दें और हर आवर्स के बाद उनको आएँ और आके उनका पानी चेंज करें, आके दाना देखें कि ख़त्म तो नहीं हो गया। उनको हर सहूलत दें। देखें इंसान अब कितनी गर्मी पड़ रही है, तो इंसान को भी कितनी गर्मी लगती है, तो वो एसी और कूलर लेता है ना अपने लिए। तो इस तरह ही आप परिंदों के लिए भी कूलर और एसी ले कि वो उनको भी गर्मी लगती है, तो उनके लिए भी हर आप सहूलत रखेंगे। तो इसमें वो गुनाह नहीं है कि अगर आप बिजनेस के तौर पे करते हैं तो मतलब आप उनको सहूलतें देते हैं तो इसमें गुनाह नहीं है। अगर आप सहूलतें नहीं देते, उनको एक फ़ैन छोटा सा लगा देते हैं और उनका अच्छी तरह ख्याल नहीं करते, जैसे कि आप एक बिजनेस करते हैं, उनमें वर्कर्स रखते हैं, उनके लिए भी तो आप एसी और कूलर लगाते हैं ना कि उनको गर्मी ना लगे। इस तरह ही ये भी एक बिजनेस है और इसमें भी बहुत ज़्यादा रिजक आता है, माशाल्लाह कि रिजक आता है। तो आप इसलिए इनके लिए भी आप एसी और कूलर लगाया करें कि इनको भी गर्मी ना लगे। लेकिन आपको एक बात बताती हूँ कि ये गुलामी तो गुलामी होती है ना, अगर आप बिजनेस भी करते तब भी गुलामी होती है। परिंदों को भी दिल करता है कि हम खुली हवा में रहें। हम देखें, अगर आपको कहीं पर इंसान कैद कर दे तो एक रूम में रख दे और आपको मतलब खाना पानी आपको हर सहूलत दे, लेकिन आपको फिर भी एक रूम में रखे कैद करके, तब आप कहेंगे ना, आपका दिल चाहेगा कि मैं बाहर जाके देखूं दुनिया और जाके मैं घूमूं, मुझे गर्मी लगती है यहाँ पे। बेशक आपको जितनी मर्जी सहूलत दे दे, लेकिन उसका भी तो इंसान का भी दिल करेगा ना कि इंसान जाए बाहर जाके घूमे देखे। उस तरह ही परिंदों का भी दिल करता है कि वो भी जाके आज़ाद फिरे, आज़ाद रहें। उनको आपको पता है उनके जो वो होते हैं ना पर होते हैं, उनसे ही उनको हवा लगती है, उनका भी दिल करता है। तो गुलामी तो मैंने आप लोगों को बता दें कि गुलामी तो गुलामी होती है आप जैसे, लेकिन इसमें गुनाह तो नहीं है कि अगर आप बिजनेस करते हैं तो इसमें गुनाह नहीं है। लेकिन आप हर उनको सहूलत दें, हर उनका ख्याल रखें कि उनको गर्मी ना लगे। और जिन परिंद आप लोगों को पता है कितनी गर्मी पड़ी है, तो अगर आप लोग छत पे जाते हैं तो आप एक प्लेट में किसी में भी पानी रखें और साथ में दाना रखें कि अगर परिंदे आते हैं तो उनको ठंडा पानी मिले और साथ में दाना भी मिले। देखिए उनको भूख लगी होती है, वो जब आते हैं तो अगर वो पानी और दाना खाते हैं तो उनको भूख लगी, तो आप लोगों को कितना स्वाद मिलता है। और आप लोग हर आवर्स के बाद आके पानी चेंज करें, क्योंकि देखिए इंसान को कितनी गर्मी लगती है, इंसान बार बार पानी पीता है कि गर्मी बहुत है, गर्मी बहुत है। इस तरह कि उनको भी गर्मी लगती है, उनके लिए भी आप पानी बार बार चेंज करें कि उनको ठंडा पानी मिले। और आप लोगों को पता है कि परिंदों को भी गुलामी नहीं पसंद, उनका भी दिल करता है आज़ाद फिरे। तो इस मुकाबले में मैं आप लोगों को एक वाक़या सुनाती हूँ कि गुलामी के बारे में ही, कि मैंने ये सुना तो मैंने कहा आप लोगों को भी शेयर करूँ अब तक भी। तो एक डॉगी होता है, वो फिरते फिरते ना वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है, ऐसे फिर होता है, उसको बस खाने के लिए हड्डियाँ वगैरह ही मिलती हैं। तो वो एक डॉगी के पास जाता है, वो सामने देखता है एक डॉगी खड़ा होता है, वो सही मतलब आपको पता है एनर्जी वाला डॉगी होता है। तो वो ना ऐसे फिर होता है, तो वो उसके पास जाता है और कहता है ये तुम्हारा क्या है कि तुम इतने ज़्यादा ताकतवर हो, खाते पीते हो, तो मैं तो ऐसा ही हूँ कि मैं बस हड्डियाँ वगैरह खा लेता हूँ। तो वो जो डॉगी होता है ना, मतलब जो सही ताकतवर होता है, वो कहता है कि मेरा मालिक बहुत ज़्यादा अच्छा है, मुझे सही सहूलतें देता है, मुझे अच्छा खाना देता है, मुझे अच्छा नहलाता है, सब कुछ करता है, इसलिए मैं खुश हूँ और मैं ताकतवर हूँ। तो वो कहता है कि मैं भी तुम्हारे पास आ जाऊँ, मैं भी मतलब तुम्हारे घर चला जाऊँ। तो वो जो मतलब ताकतवर वो होता है ना
हस्बैंड होगी वो कहता है कि आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तो वो कहता है कि तुम्हारी गले में रस्सी किस चीज़ की है। वो कहता है कि मेरा मालिक मुझे चेन इधर पहना देता है और मुझे ना अपने घर में रखता है कि अभी मैं छोटा हूँ कि मैं इधर इधर चला ना जाऊँ, मैं वैसे तो मुझे खोल देता है, मैं फिर के फिर घर चला जाता हूँ। तो कहता है ये तो अगर मैं घर गया तुम्हारे तो उसने तो मुझे भी रस्सी पहना देनी। वो कहता है हाँ कि तुम्हें भी रस्सी पहनाएगा। तो कहता है ये तो गुलामी हुई, मैं कहता है मैं ठीक हूँ इस तरह, मैं ऐसे घूम फिर लूँगा, मुझे इतना ज़रूरत नहीं है कि मैं गुलाम बन के रहूँ। तो ये इस कहानी को बताने का आपको ये मकसद है कि गुलामी है, तो गुलामी अगर आप लोग करते हैं तो देखें कुत्तों वगैरह को भी गुलामी नहीं पसंद। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी है तो जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और नोट फॉरगेट टू बेल आइकन की मेरी हर ऐसी आने वाली वीडियोस आप लोगों को घंटी बजा कर नोटिफिकेशन मिल जाया करे। तो अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।